الله الرحمن الرحيم العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن من البيان لسحرا محترم سامعین کرام پردہ نشین خواتین اسلام اللہ عز و جل کا ہم پر بے پایا احسان ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا فرمایا نہ صرف یہ کہ مسلمان گھرانے میں پیدا فرمایا بلکہ ہمیں کتاب و سنت کی اتباع کی توفیق نصیب فرمائی اور اس عظیم الشان اجلاس میں شرکت کرنے کی بھی توفیق نصیب فرمائی حاضرین فن خطابت یا فن تقریر یہ ایک ایسا ملکہ ہے جس سے انسان اپنے معافی ضمیر کو بحسن و خوبی ادا کر سکتا ہے سامعین کو اپنے افکار و نظریات اور آرا کا ہم خیال بنا سکتا ہے بلکہ اللہ رب العالمین کچھ لوگوں کو اس فن میں اتنی مہارت عطا فرماتا ہے کہ جب وہ بولنے لگتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ وہ جادو کر رہے ہیں کچھ لوگوں کی زبان میں اللہ رب العالمین جادو جیسا اثر پیدا کر دیتا ہے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من البیان لسحرا کہ بے شک کچھ بیان ایسے ہوتے ہیں کچھ خطاب ایسے ہوتے ہیں جس میں جادو کا سا اثر ہوتا ہے یہی وجہ ہے کہ تمام انبیاء کرام علیہم السلام نے اس فن تقریر کو اپنی دعوت میں ایک ستون کے طور پر استعمال کیا ہے اور اتنے بہترین انداز میں لوگوں کے سامنے دعوت کو پیش کیا کہ لوگوں پر حجت کو پوری کر دیا اور تمام اقوام میں بہت سے لوگ اللہ عز و جل کو رب العالمین تسلیم کیے بغیر نہ رہ سکے خود میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی دعوت کا آغاز کیا تو شہر مکہ کی مشہور پہاڑی صفہ پر چڑھ کر یا سباحہ کا نعرہ لگایا اور اہل مکہ کے سامنے اسلام کو پیش کیا یہی نہیں بلکہ جب مسلمان مکہ والوں کے ظلم سے تنگ آ کر حبشہ کی جانب ہجرت کر کے وہاں جا بسے تو اہل مکہ نے حبشہ کے بادشاہ نجاشی کو مسلمانوں سے برزن کرنے کے لیے کچھ لوگوں کو اس کے دربار میں بھیجا اور انہوں نے مسلمانوں کی بابت دروغ گوئی سے کام لیا لیکن وہاں پر موجود مسلمانوں میں سے صحابی رسول جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے نجاشی کے سامنے تقریر کی اور اسلام کی دعوت کو پیش کیا تو نجاشی یہ کہنے پر مجبور ہو گیا کہ جو دین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں وہ بالکل برحق دین ہے اور نتیجتاً نجاشی نے اسلام کو قبول کر لیا علی الاطلاق یہ کہنا بیجا نہ ہوگا کہ اسلام کو پھیلانے میں فن خطابت اور مقررین کا اہم کردار رہا ہے اسی سلسلے کی ایک اہم کڑی اسی دعوت کی ایک اہم کڑی اے ایم کے فنکشن ہال کا یہ اجلاس عام ہے جو کہ زیر سرپرستی ضلعی جمعیت اہل حدیث نرمل و عادل آباد زیر اہتمام جمعیت اہل حدیث خانہ پور کی جانب سے منعقد ہوا چاہتا ہے قبل اس کے کہ میں اس بزم کا آغاز کروں میں چند اہم ذمہ داران کو اور خطبہ حضرات کو دعوت دوں گا کہ وہ ڈائس پر تشریف لے آئیں سب سے پہلے میں فضیلت الشیخ ثناء اللہ مدنی حفظہ اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ سٹیج پر تشریف لائیں اس کے بعد میں فضیلت الشیخ وسیم الرحمن سراجی صاحب امام و خطیب مسجد تقویٰ اہل حدیث نرمل کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ سٹیج پر تشریف لائیں اسی کے ساتھ ساتھ میں صدر مجلس جناب عبداللہ صاحب امیر ضلع جمعیت اہل حدیث نرمل و عادل آباد سے مؤدبانہ التماس کرتا ہوں کہ وہ سٹیج پر تشریف لائیں مہمان خصوصی جناب رحمت اللہ خان صاحب
नायब अमीर जमीयत अहल हदीस निर्मल आदिल आबाद से गुजारिश करता हूँ कि वो भी स्टेज पर तशरीफ़ लाएं। मेहमान खुसूसी जनाब मोहम्मद मुकीम साहब सदर जमीयत अहल हदीस आदिलाबाद से मैं मुअद्दबाना इल्तिमास करता हूँ कि वो भी स्टेज पर तशरीफ़ लाएं। मेहमान खुसूसी जनाब सैयद जाफ़र हुसैन साहब सदर जमीयत अहल हदीस खानापुर से मैं गुजारिश करता हूँ कि वो भी स्टेज पर तशरीफ़ लाएं। और आखिर में मैं फ़ज़ीलतुश्शेख आमिर सुबहानी सलफ़ी हफ़िज़हुल्लाह को दावत देता हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ, जो शहर खानापुर की मस्जिद अहल हदीस के इमाम ख़तीब हैं। हाज़रीन, क़ब्ल इसके कि मैं इस बज़्म का आगाज़ करूँ, इस बज़्म के आगाज़ के लिए मैं आपके सामने अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलाम पाक की तिलावत करूँगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस मजलिस को कामयाब करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम को इस मजलिस में कही हुई बातों पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फला सद्दक वला सल्ला ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى। अब मैं बिला किसी ताखिर इस इजलास का आगाज करने जा रहा हूँ। सामईन इकराम, इस्लाम ने तमाम इंसानों के हकूक़ को महफूज फरमाया है। अगर हम दो जुमलों में इस्लाम को समेटना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि इस्लाम नाम है हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद का। इन दोनों हकूक़ में से हर एक की अपनी अहमियत है। इनमें से हर एक का लिहाज करना इंतहाई ज़रूरी है और आखिरत की नजात का इन्हिसार भी इन्हीं की अदायगी पर मुश्तमिल है। उन्हीं हुकूक में से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी चंद हुकूक हैं। वो क्या हैं, इस बात की वजाहत के लिए मैं दावत दूंगा फ़ज़ीलतुश्शेख वसीमुर रहमान सिराजी साहब इमाम व ख़तीब मस्जिद तक़वा अहल हदीस निर्मल को। वो आएँ और अपने मौजू की वजाहत करें। आपका मौजू है उम्मत पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक। फ़लियतफ़ज़्ज़ल मशकूरा। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا
या अय्युहल्लदीना आमनुत्तकुल्लाह हक्क तुकातिही वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहल्लदीना आमनुत्तकुल्लाह वकूलू कौलन सदीदा युस्लिह लकुम आमालकुम वयग्फिर लकुम ذُنُوبَكُمْ ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما। وقال الله تعالى في موضع آخر لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين। رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما। स्टेज पर तशरीफ़ फरमा उलमाए किराम, बुज़ुर्गान इज़ाम, ज़िम्मेदारान ज़िले जमीयत अहले हदीस निर्मल आदिलाबाद व ज़िम्मेदारान जमीयत अहले हदीस खानापुर, मेरे सामने बैठे हुए मेरे नौजवान साथियों, बुज़ुर्गों, अज़ीज़ बच्चों और पर्दा नशीन माँ और बहनों, सबसे पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम्द व सना, उसकी बड़ाई, उसकी बुज़ुर्गी, उसकी किबरियाई, उसकी यकताई, उसकी तन्हाई, उसकी शहनशाही बयान हो कि जिसने हमें बेशबहा अनगिनत इनामात से नवाजा है। तमाम नबियों पर, खुसूसन आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम का बेशुमार बेपनाह तोहफा हो कि जिनके जरिए से इस्लाम जैसी अजीम नेमत हम तक पहुंची सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम हजरात, इस दुनिया के अंदर हमारे ऊपर अल्लाह ताला के बेशुमार एहसानात हैं, इतने एहसानात हैं, इतनी नेमतें हैं अल्लाह ताला की हमारे ऊपर कि अगर हम उन्हें शुमार करना चाहें, अगर हम उन्हें गिनना चाहें तो नहीं गिन सकते। हम और आप इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि इस दुनिया के अंदर तीन हिस्सा पानी है और एक हिस्सा खुश्की है। अगर तमाम पानियों को इंक बना लिया जाए, रोशनाई बना लिया जाए और दरख्तों को काट करके पेन बना लिया जाए और अल्लाह ताला की नेमतें लिखनी शुरू कर दी जाएं, अल्लाह ताला की नेमतों को शुमार करना चाहें, अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहें तो तमाम पानी सूख जाएंगे, तमाम रोशनाई खत्म हो जाएगी, लेकिन रब्बुल आलमीन की दी हुई नेमतें नहीं खत्म हो सकती। इतनी सारी नेमतें अल्लाह ताला ने दी हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने किसी नेमत के देने पर एहसान नहीं जितलाया है। ये नहीं कहा कि हमने जिंदगी दी है तो एहसान किया है, हमने तुमको आंखें दी हैं तो एहसान किया है, पैर दिया है तो एहसान किया है, गाड़ी दी है तो एहसान किया है, बैंक बैलेंस, घर दिया है तो एहसान किया है। अल्लाह ने इतनी सारी नेमतें दी मगर यह नहीं कहा कि हमने एहसान किया। हां, दो नेमतें ऐसी हैं अल्लाह ताला की कि जिनको अल्लाह ने दी हैं तो कहा है कि यह एहसान किया है, किसी नेमत पर नहीं कहा है कि एहसान किया, लेकिन दो नेमतों पर कहा है कि मैंने एहसान किया। एक नेमत है ईमान की दौलत, ईमान की दौलत, सुभान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने
कितनी बारह पेशानियां रगड़े ना तो इस नेमत का हक अदा नहीं हो सकता। ईमान की दौलत, ईमान की नेमत। अल्लाह ने कुरान में कहा बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान, सूरह अल हुजरात की आयत नंबर 17 है। अल्लाह ने जो तुमको ईमान की दौलत दी है ना वो बहुत बड़ी नेमत है, जो हिदायत की दौलत दी है वो बड़ी नेमत है। ये नेमत है ईमान की दौलत। और दूसरी कौन सी नेमत है जिस पर अल्लाह ने कहा है कि ये भी एहसान है? दूसरी है जिनके जरिए से ये पहली वाली दौलत मिली है। अब पहली वाली दौलत किनके जरिए से मिली है? जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत। यह भी अल्लाह ताला की अजीम नेमत है। और अल्लाह ने कहा है कि ईमान वालों ये दिया है हमने तो नेमत दी है तुमको रसूलुल्लाह सल्लम की बेअसत। لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين। يقينا إيمان والو مؤمنين مسلمانو जब नबी को हमने तुम्हें दे रखा है, नबी को तुम्हारे दरमियान भेजा, नबी की बेअसत की, तो ये तुम्हारे ऊपर बड़ा एहसान है कि तुम ही में से भेजा, ऐसा नबी भेजा कि जो अल्लाह की आयतें पढ़कर तुम्हें सुनाता है, तुम्हारे दिल का तज़किया करता है, किताबो हिकमत की तालीम देता है। हालांकि इससे पहले तुम गुमराह थे, नबी के भेजने से पहले, नबी की बेअसत से पहले तुम्हें कुछ नहीं मालूम था, मगर हमने नबी को दे करके, नबी को दुनिया के अंदर मबऊथ फरमा करके हमने तुम्हारे ऊपर एहसान किया और नबी के जरिए से तुम्हें किताबो हिकमत की तालीम दी। ये दो नेमतें ऐसी हैं कि जिन पर अल्लाह ने कहा है कि ये एहसान किया हमने, ये एहसान किया है। अब हजरते गरामी गौर से मेरी बातें सुनिएगा, गौर से सुनेंगे बात समझ में आएगी, गौर से सुनेंगे यहां बैठने का मकसद और मतलब हल होगा। अल्लाह ताला हमारे बैठने को कबूल फरमाए। दुनिया के अंदर हमारे मां बाप, हमारे मां बाप के हमारे ऊपर हुकूक हैं, हम अपने मां बाप से बड़ी मोहब्बत करते हैं, अपने मां बाप को बहुत चाहते हैं। क्यों चाहते हैं? क्योंकि हमें पता है कि उनके बहुत सारे एहसानात हैं हमारे ऊपर, बहुत सारे एहसानात हैं हमारे ऊपर, उन्होंने बहुत सहा है हमारे लिए, हमारे मां बाप ने हमारे लिए बहुत कुछ किया है, हमारे मां बाप ने हमारे लिए कुर्बानियां दी हैं। इसीलिए कुरान और अहादीस के अंदर मां बाप की अजमत को बताया गया है, मां बाप के हुकूक को बताया गया है। हम सब अपने मां बाप के हुकूक को समझते हैं कि हमारे मां बाप ने बहुत कुछ किया है हमारे लिए, इसलिए हमारे मां बाप का हक है हमारे ऊपर कि हम ऐसा ऐसा उनके साथ करें, उनकी खिदमत करें, उन्हें उफ तक ना कहें और उनको अच्छा रखें, उनका ख्याल करें, उनके साथ एहसान करें, उनके साथ बेहतरीन सुलूक करें। यह हमारे ऊपर हमारे मां बाप का हक है। लेकिन हमारे नबी ने जो एहसान किया है हम पर, वो एहसान हमारे वालदैन भी नहीं कर सकते। हमारे नबी ने जो एहसान किया हमारे ऊपर, वो एहसान कोई नहीं कर सकता दुनिया के अंदर, कोई नहीं कर सकता मेरे भाई। वो मुहसिने इंसानियत हैं, वो मुहसिने कायनात हैं, उन्होंने जहन्नम से हमें बचाया है, हमारे नबी ने हमें जीने का सलीका और तरीका सिखाया है, हमारे लिए रातों को जाग कर दुआएं की हैं और कयामत के दिन भी लब पर यही होगा अल्लाहुम्मा उम्मती अल्लाहुम्मा उम्मती, ए अल्लाह मेरी उम्मत, ए अल्लाह मेरी उम्मत। हमारे नबी ने बहुत कुछ किया, इतना किया है कि कोई दुनिया के अंदर नहीं कर सकता, हमारे मां बाप भी नहीं कर सकते हमारे लिए। वो सब कुछ किया हमारे नबी ने, हमें वो बातें बताई हैं जिनको कर करके हम जन्नत हासिल कर सकते हैं, वो बातें बताई हैं जिनसे बच करके हम अपने आप को जहन्नम की आग से बचा सकते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में कहा था, मिसाल देते हुए
صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے, مثلی و مثلکم کمثل رجل اوقد نارن, کہ میری اور تمہاری مثال صحابہ کرام کے سامنے کہا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ دیکھو میری تمہاری مثال اس آگ جلانے والے کی طرح ہے کہ ایک بندہ ہے جس نے آگ جلائی, ایک بندہ جس نے آگ جلائی, آگ جلاتے ہی پتنگے پروانے آ کر کے آگ میں گرنے لگے, آگ کے قریب آنے لگے اور جلنے لگے. جیسے دیکھیے اب یہ لائٹ ہے, یہ لائٹ جل رہی ہے تو کیڑے مکوڑے چھوٹے چھوٹے آ کر کے اس کو چوم رہے ہیں. اب اگر سچ مچ والی آگ ہو تب بھی پتنگے پروانے آ کر کیڑے مکوڑے جمع ہو جاتے ہیں آگ کے چاروں طرف اور وہ اس میں جل جاتے ہیں, مر جاتے ہیں, مگر پھر بھی آگ سے دور نہیں جاتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہماری تمہاری مثال ویسے ہی ہے, آگ جلائی گئی, پتنگے پروانے آ رہے ہیں, وہ بندہ کیا کر رہا آگ جلانے والا کہ وہ پتنگوں کو پروانوں کو کیڑوں مکوڑوں کو آگ سے دور کر رہا ہے, مت قریب جاؤ جل جاؤ گے, مت قریب جاؤ مل جل جاؤ گے, مگر پتہ نہیں کیا مزہ آ رہا ان پتنگوں پروانوں کو کہ وہ بار بار آگ کے پاس جا رہے ہیں. میں بھی یہ بات سننے لائق ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں بھی تم سب کو تمہاری کمر کو پکڑ کر جہنم کی آگ سے دور کر رہا ہوں, مگر تم ہو کہ مجھ سے چھوٹے جا رہے ہو, تم ہو کہ پھر غلط کام کیے جا رہے ہو, تم ہو کہ چھوڑا کر کے تم جہنم کی طرف جائے جا رہے ہو. میری اور تمہاری مثال ایسی, زندگی بھر ہمیں جہنم کی آگ سے بچاتے رہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے نبی زندگی بھر کوشش کرتے رہے یہ انسان, یہ انسانیت کامیاب ہو جائے, یہ انسان فلاح پا جائیں, یہ انسان یہ آدم کی اولاد جنت والے کام کرنے لگ جائیں, جہنم سے بچ جائیں, ایک اللہ کے ماننے والے بن جائیں, شرک جیسے عظیم گناہ سے بچ جائیں. زندگی بھر کوشش کرتے رہے اور اتنی انتھک کوشش کرتے رہے, اتنی جان توڑ کوشش کرتے رہے, اتنا زیادہ پریشرم کرتے رہے, اتنا زیادہ کوشش کرتے رہے کہ رب ذوالجلال کو قرآن میں آیت نازل کرنی پڑی فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ اِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. اے نبی کیا اگر یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے, اگر اسلام نہیں قبول کریں گے, اگر یہ حق والے راستے پر یہ لوگ نہیں آئیں گے تو کیا آپ اپنی جان دے دیں گے ان کے پیچھے؟ آپ کا کام تو پہنچانا ہے, آپ پہنچائیے, ان کے پیچھے جان مت گنوائیے. اتنی کوشش کرتے رہے, اتنا زیادہ لوگوں کے پیچھے پڑے رہے فلاح کے لیے, کامیابی کے لیے. سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتا تھا, سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتا تھا, سلام اس پر جو فرش خاک پر جاڑے میں سوتا تھا, سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا, سلام اس پر کی ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا, سلام اس پر کی جس نے بے قصوں کی دستگیری کی, سلام اس پر کی جس نے بادشاہی میں فقیری کی. تو اب جو میں کہنے جا رہا ہوں وہ سمجھنے والی بات ہے کہ ماں باپ کا حق ہے ہمارے اوپر کیونکہ ماں باپ نے کیا ہے. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمارے لیے اتنا سب کچھ کیا ہے تو نبی کا کیا حق ہے ہمارے اوپر؟ ماں باپ سے زیادہ کیا ہے نا, تو ماں باپ کا حق تو پتا ہے, بتایا جاتا ہے بار بار خطبات کے اندر درس کے اندر کہ ماں باپ کا حق ہے, ماں باپ کا حق ہے, ماں باپ نے کیا ہے تمہارے لیے تو ان کا حق ادا کرو. ہمارے نبی نے بہت کچھ کیا ہے تو نبی کا حق کیا ہے ہمارے اوپر؟ یہی آج میں بتانے کے لیے ٹھہرا اور یہی آج کا میرا موضوع کہ ہمارے نبی کا کیا حق ہے ہمارے اوپر جس نبی نے ہمارے لیے اتنا سب کچھ کیا. ہمارے نبی کا پہلا حق ہمارے اوپر میرے عزیزو یہ ہے کہ ہم نبی پر ایمان لائیں. ہاں نبی پر ایمان لائیں, ہم نبی سے محبت کریں, تعظیم کریں, عزت سے نام لیں, مگر ایمان نہ لائیں کوئی مطلب کی بات نہیں ہوئی. بغیر ایمان لائے نبی کو ماننا ہوا ہی نہیں. دنیا کے اندر کتنے سارے لوگ ہیں, آپ ان کا انٹرویو دیکھو, کہتے ہیں کہ ہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ کہتے ہیں محمد صاحب نے بہت کچھ کیا, بڑی اچھی باتیں ان کی, بڑی پیاری باتیں, کیا یہ عزت سے وہ جنت پا جائیں گے؟ نہیں پائیں گے. جب تک نبی کو مانا نہ جائے صحیح طریقے سے, ہمارے نبی پر جب تک ایمان نہ لایا جائے جنت نہیں مل سکتی, نہیں مل سکتی ہے جنت.
सही बुखारी की हदीस है, बड़ा मशहूर वाकया है। चाचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अबू तालिब जिंदगी भर आपका साथ दिए, खुशी में गम में हर वक्त साथ लगे रहे, लेकिन जब आखिरी लम्हात आए, नबी जब पहुंचे और कहा चाचा कलमा पढ़ दो, सिर्फ कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कलमा पढ़ लो, मैं रब्बे जुल जलाल के सामने दलील बनाकर पेश करूंगा, मेरे चाचा ने कलमा पढ़ा था, मेरे चाचा कलमा पढ़े थे मेरे सामने, मैं अल्लाह ताला के सामने दलील बनाऊंगा आपके कलमा पढ़ने को, अब तो कलमा पढ़ लो। मगर दो शैताना बड़े बड़े बैठे हुए थे, अबू जहल अबू लहब, वो लोग बोले अबू तालिब क्या बाप दादा का दिन छोड़कर चले जाओगे? तो आखिरी अल्फाज अबू तालिब साहब की जबान से क्या निकले, अला मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, बाप दादा के तौर तरीके पर रहूंगा, बाप दादा के दीन पर रहूंगा, मैं कलमा नहीं पढ़ूंगा। रूह निकल गई। जिंदगी भर खिदमत किए, जिंदगी भर साथ दिए, जिंदगी भर लगे रहे, मगर कलमा नहीं पढ़े। इसलिए आज जान लो इस बात को अच्छे तरीके से, नबी का पहला हक है कि हम नबी पर मुकम्मल तरह से ईमान लाएं। दुनिया के अंदर कोई शख्स हमारे नबी से कितनी मोहब्बत क्यों ना करे, अगर हमारे नबी पर ईमान नहीं रखता है तो वो जन्नत नहीं पा सकता, अल्लाह की जन्नत में वो शख्स दाखिल नहीं हो सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुनाओ, बड़ी प्यारी हदीस है। हम लोग सोचते हैं कभी कभी ना कि काश हम सहाबा के दौर में पैदा हुए होते तो बड़ी अच्छी बात होती, हम नबी को देखते, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहादीस सुनते, सहाबा से मिलते। ये हदीस सुनेंगे आपका दिल खुश हो जाएगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, आप सल्लम ने फरमाया तूबा लिमन रानी व आमन बी, खुशखबरी है उस शख्स के लिए, खुशखबरी है उस शख्स के लिए जिसने मुझे देखा और मुझ पर ईमान लाया, खुशखबरी है उस शख्स के लिए जिसने मुझे देखा और ईमान लाया। वो तूबा सबअ मर्रातिन लिमन लम यरनी व आमन बी, और सात मर्तबा खुशखबरी है उस शख्स के लिए जिसने मुझे नहीं देखा फिर भी ईमान लाया। जिसने देखा ईमान लाया उसके लिए खुशखबरी है, लेकिन जिसने नहीं देखा और ईमान लाया उसके लिए सबअ मर्रातिन, सात मर्तबा खुशखबरी है जिसने नहीं देखा और ईमान लाया। खुश हो जाओ लोगों, हमने नबी को देखा नहीं है, इन आंखों से नबी का दीदार हमने नहीं किया है, लेकिन हमारा ईमान है हमारे नबी पर। जिस तरीके से मुझे पता है कि ये मेरा हाथ है, मेरे हाथ में ये पांच उंगलियां हैं, ऐसे ही मुझे अपने नबी पर यकीन है और अपने नबी पर ईमान है। सात मर्तबा खुशखबरी है उस शख्स के लिए कि जिसने नबी को नहीं देखा फिर भी ईमान रखता है। इस दुनिया के अंदर कोई अगर मूसा अलैहि सलाम का मानने वाला हो, ईसा अलैहि सलाम का मानने वाला हो, वो मोमिन नहीं हो सकता, रब की जन्नत में वो दाखिल नहीं हो सकता है, क्योंकि हमारे नबी ने कहा, सही मुस्लिम की हदीस है 153 हदीस नंबर, अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु हदीस बयान करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस जात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, इस उम्मत का कोई शख्स चाहे यहूदी हो या नसरानी हो मेरे बारे में सुने और फिर इस हालत में उसकी मौत आ जाए कि वो मेरी शरीयत पर और मुझ पर ईमान ना लाया, तो वो यकीनन जहन्नम वालों में से है, जहन्नम वालों में से है। जब तक हमारे नबी को कोई तस्लीम ना कर ले, हमारे नबी पर ईमान ना ले आए, वो जन्नत के अंदर दाखिल नहीं हो सकता है। तो हमारे ऊपर हमारे नबी का पहला क्या है, ईमान लाना, नबी पर ईमान लाना पहला। दूसरा क्या है, दूसरा हक है नबी का एहतराम किया जाए, नबी की ताजीम की जाए, नबी के मकाम को समझा जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में अल्लाह ने कुरान में आयत नाजिल की, क्या आयत नाजिल की, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तरफऊ अस्वातकुम फौका सौतिन नबी, ईमान वालों तुम अपनी आवाज को नबी की आवाज से ऊपर मत करो। हां नबी से बात करो ना तो अदब से, नबी से गुफ्तगु करो तो अदब के दायरे में पस्ती के साथ, नबी से लाउड आवाज तुम्हारी नहीं होनी चाहिए। तुम नबी को इस तरह मत पुकारो जैसे आपस में एक दूसरे को पुकारते हो। नबी का मकाम बहुत बड़ा है, नबी का मकाम बहुत ऊंचा है,
یہ تو صحابہ کے دور کی بات تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا کے اندر تشریف فرما تھے، آج بھی نبی کا احترام کرنا چاہیے، آج بھی نبی کی تعظیم کرنی چاہیے، اور وہ تعظیم وہ احترام یہ ہے کہ نبی کے فرامین کا احترام کیا جائے، نبی کی باتوں کا احترام کیا جائے، نبی کے قول کا احترام کیا جائے، نبی کو جو پسند تھا اسے پسند کیا جائے، نبی کو جو ناپسند تھا اسے ناپسند کیا جائے، اور جان لیا جائے کہ وہ شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا ہے، وہ شخص مسلمان ہو ہی نہیں سکتا ہے جو نبی کے احترام کو، نبی کی عزت کو، نبی کے مقام کو نہ سمجھے، وہ مومن نہیں ہو سکتا، جو نبی کے مقام کو نہ سمجھے وہ مومن نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا۔ ایک غلط فہمی کا جواب یہاں پر دینا مناسب سمجھتا ہوں، ہمارے بہت سارے بھائی ایسے ہیں جو ایسا سمجھتے ہیں، ان کا کہنا ایسا ہے یا ان کی سوچ ایسی ہے کہ اہل حدیث نبی کو اپنے جیسا مانتے ہیں۔ غلط بات میرے پیارے، میرے عزیز، ذہن کو کشادہ رکھو، ہم نبی کو اپنے جیسا نہیں مانتے، ہم نبی کو انسان مانتے ہیں، ہم نبی کو بشر مانتے ہیں، لیکن نبی کو اپنے جیسا کہ جیسے ہم ہیں ویسے نبی نہیں، نہیں نہیں، وہ تو رحمت کائنات ہیں، وہ تو سید ولد آدم ہیں، ان کا مقام بڑا اونچا ہے، ان کا مقام بہت بلند ہے۔ تو یہ جو بات کہی جاتی ہے کہ یہ اہل حدیث نبی کو اپنے جیسا مانتے ہیں، ہاں بشر میں اپنے جیسا مانتے ہیں، انسان تھے، مگر انسانوں کے سردار تھے، امام الانبیاء تھے، امام کائنات تھے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا مقام بہت بلند ہے، ان کا مقام بہت بلند ہے۔ جنت کے اندر داخل اگر ہونا ہے تو دروازہ کون کھلوائیں گے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہماری انشاءاللہ شفاعت اور سفارش کون کریں گے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا مقام بہت اونچا ہے۔ تو یہ غلط فہمی میرے بھائی ذہنوں سے نکال دو کہ ہم ایسا سمجھتے ہیں کہ جیسے ہم نارمل، جیسے ہم لوگ ہیں ایسے ہم نبی کو سمجھتے ہیں۔ نعوذ باللہ من ذالک، ثم نعوذ باللہ من ذالک، ایسی بات نہیں۔ نبی کا تیسرا حق کیا ہے؟ نبی کا تیسرا حق ہے نبی سے محبت کی جائے۔ ہاں نبی سے محبت کی جائے۔ کتنی محبت کی جائے صاحب؟ امی سے زیادہ، ہاں امی سے بھی زیادہ، ابو سے زیادہ اور تھوڑا، امی سے بھی زیادہ اور ابو سے بھی زیادہ، اولاد سے زیادہ کافی ہے؟ نہیں نہیں، اولاد سے بھی زیادہ، تھوڑا اور اوپر۔ سب سے پیاری چیز ہم کیا سمجھتے ہیں؟ ہماری جان۔ جان پر جب بن آتی ہے نا تو وہ سب سے لاسٹ پوائنٹ ہوتا ہے، سب سے لاسٹ پوائنٹ۔ اپنی جان سے بھی زیادہ محبت کرنی چاہیے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، جان سے بھی زیادہ۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے 6632 حدیث نمبر۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہے تھے، ساتھ میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں، میں آپ کو بہت چاہتا ہوں، بہت زیادہ، ہر چیز سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں سوائے اپنی جان کے، ہے نا، جان کو چاہتا ہوں، اس کے بعد ہر چیز، عزیز، اقارب، مال، پراپرٹی، اولاد، سب، گھر والے، سب سے زیادہ آپ کو چاہتا ہوں، لیکن اس سے زیادہ اپنی جان کو چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر بات ابھی بنی نہیں ہے، ایمان ابھی مکمل نہیں ہے، ایمان ابھی ادھورا ہے، جان سے بھی بڑھ کر چاہنا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آج کے بعد اور ابھی سے میں آپ سے اب اپنی جان سے زیادہ چاہتا ہوں، آپ کو اپنی جان سے زیادہ محبت کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر ہاں اب بات بنی ہے، اب بات بنی ہے، سب سے زیادہ، جان سے بھی زیادہ ہمیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرنی۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ایک معیار، ایک پیمانہ بتایا ہے، پیمانہ۔ آج ہم سمجھتے ہیں نا کہ نبی سے محبت کرنی ہے بولے تو ایسے جھنڈے ہاتھ میں پکڑ لو تو نبی سے محبت ہوگی، یا نبی کے نام کے نعرے لگا لو تو نبی سے محبت ہوگی۔ بے شک آپ کیا کر رہے ہو وہ آپ کی خوشی ہے، لیکن نبی سے محبت کا حقیقی مطلب کیا ہے؟ قرآن میں ایک معیار اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے، سورۃ توبہ کے اندر آیت نمبر 24 میں اللہ نے کہا، قل ان کان آباؤکم،
اے نبی لوگوں کو بتا دو, اب کہہ دو لوگوں کو, خبردار کر دو, یہ میسج لوگوں کو بتا دو, پیغام پہنچا دو کہ نبی سے محبت کتنی کرنی ہے. اگر تم محبت اپنے باپ سے کم کرتے ہو نبی سے, وہ ابناءکم اپنے بچوں سے کم کرتے ہو, بچے زیادہ نبی کی بات کم, وہ اخوانکم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت کی جائے, ہر چیز سے بڑھ کر, ہر چیز سے بڑھ کر. قرآن میں اللہ رب العالمین نے ایک پیمانہ بتایا ہے کہ کن کن چیزوں سے بڑھ کر. اللہ نے کہا قل ان کان آباؤکم, اے نبی کہہ دو کہ اگر تمہارے باپ زیادہ عزیز تمہیں ہیں, اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ باپ اگر عزیز ہیں, وہ ابناءکم اگر بچے بہت زیادہ تمہیں عزیز ہیں, نبی سے زیادہ پیار تمہیں اپنے بچوں سے ہے, وہ اخوانکم اپنے بھائی بندوں کو تم زیادہ چاہتے ہو نبی سے, وہ ازواجکم اپنے گھر والی کو تم نبی سے زیادہ چاہتے ہو, وہ عشیرتکم اور اپنے رشتہ داروں کو تم نبی سے زیادہ چاہتے ہو, وہ اموال اقترفتموہا اور جس مال کو تم نے اکٹھا کر کے رکھا اس مال کو زیادہ چاہتے ہو, وہ تجارت تخشون کسادہا اور اس بزنس کو تم زیادہ چاہتے ہو کہ جس کی کمی سے تم ڈرتے ہو, وہ مساکن ترزونہا اور وہ مساکن ترزونہا بلڈنگ جو تم نے کھڑی کر رکھی ہے اسے تم زیادہ چاہتے ہو, احب الیکم من اللہ والرسولی, ان تمام چیزوں کو, آٹھ چیزوں کو اگر تم اللہ اس کے رسول سے زیادہ چاہتے ہو, فتربصوا حتی اتی اللہ بامری, تو انتظار کرو اللہ تعالیٰ اپنا حکم اپنا عذاب لے آئے. آج جو سماج کے اندر ذلت و خواری ہمارے اوپر چھائی ہوئی ہے نا, بظاہر اس کی ایک وجہ یہ بھی کہ ہمیں نبی سے بڑھ کر, نبی کے تعلیمات سے بڑھ کر, نبی کی باتوں سے بڑھ کر ہمیں اپنی تجارت پیاری ہے. نبی نے کہا نماز بہت اہم چیز ہے, نماز قائم کرو, نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, لیکن ہم دکان پر بیٹھے رہتے ہیں, اذان سنائی دیتی ہے مگر نماز کے لیے نہیں آتے. نبی سے زیادہ ہمیں پیار ہے اپنے بزنس سے, نبی سے زیادہ پیار ہے ہمیں اپنی اولاد سے. ابھی سنکرانتی آئیں گا, ایک طرف نبی کی محبت ہے, نبی کی محبت کیا ہے, نبی کا ارشاد ہے من تشبہ بقوم فہو منہم, جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی وہ انہی میں سے ہے, یہ نبی کا فرمان ہے. اب بچہ ہمارا رو رہا ہے پتنگ کے لیے, اب کیا کریں گے, بچہ رو رہا ہے پتنگ کے لیے, بھائی محبت ہے مجھے اپنے بچے سے, اپنے بیٹے سے بڑا لاڈ ہے مجھے, میں پورا گڈی بھر کے لا کر پتنگ دیتا ہوں. چلو بچے کی محبت جیت گئی مگر نبی کی محبت, نبی کی محبت کہاں گئی, نبی کی محبت ہم نے چھوڑ دی نا میرے بھائی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, تم میں سے کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا ہے, سنو مومن ہی نہیں ہو سکتا تم میں سے کوئی شخص جب تک کہ مجھے وہ سب سے زیادہ نہ پیار کرنے لگے, سب سے زیادہ نہ چاہنے لگے, اپنے بیوی بچوں سے بھی زیادہ, اپنی اولاد سے بھی زیادہ, اپنے عزیز و اقارب سے بھی زیادہ, ہر چیز سے بڑھ کر مجھے زیادہ نہ چاہنے لگے, تب تک آدمی مومن نہیں ہو سکتا ہے. اور یہاں ہم نے بیٹے کی محبت میں نبی کی محبت کو بازو کر دیا. نبی کا حق ہے ہمارے اوپر کہ نبی سے سب سے زیادہ محبت کی جائے. اچھا نبی سے محبت کریں گے تو کیا ملے گا, ایک حدیث سناؤں اس بات کی وضاحت کے لیے, نبی سے محبت کریں گے تو کیا ملے گا. انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ایک حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں کہ ایک آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر اس نے سوال کیا
आप सल्लम से उसने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कयामत कब आएगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके सवाल का जवाब नहीं दिया। उसका सवाल बड़ा अहम था, कयामत कब आएगी? नबी ने सवाल का जवाब नहीं दिया बल्कि सवाल पर सवाल कर दिया। मालूम हुआ मुली साहब हर सवाल का जवाब दें यह जरूरी नहीं है। मुली साहब सवाल के बदले में सवाल भी पूछ सकते हैं। सवाल उस लायक होना चाहिए कि जवाब दिया जाए। हाँ, उस लायक होना चाहिए। सवाल किया कयामत कब आएगी, आप सल्लम ने जवाब नहीं दिया बल्कि सवाल पर सवाल कर दिया। तुमने तैयारी क्या की है? कयामत कब आएगी पूछ रहे हो, तुमने तैयारी क्या कर रखी है? उस बंदे ने कहा, तैयारी बहुत कुछ तो नहीं की है, लेकिन हां अल्लाह उसके रसूल से बड़ी मोहब्बत करता हूं, अल्लाह उसके रसूल से बड़ी मोहब्बत करता हूं। आप सल्लम ने फरमाया, तो फिर जाओ तुम कयामत के दिन उन्हीं के साथ रहोगे कि जिनसे तुमने मोहब्बत की है। रावी हदीस अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला नो कहते हैं कि इससे पहले हमें इससे ज्यादा किसी बात पर खुशी नहीं हुई जितनी आज हुई इस बात पर कि जब नबी ने कहा कि तुम्हें जिससे मोहब्बत है तुम उसी के साथ रहोगे। ये बात सुनकर के हम सहाबा को बड़ी खुशी हुई। अनस रजी अल्लाह तआला उन्होंने कहा, ओ लोगों सुन लो, मैं अबू बकर से मोहब्बत करता हूं रजी अल्लाह तआला अन्हु, मैं उमर से मोहब्बत करता हूं रजी अल्लाह तआला अन्हु, और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह कयामत वाले दिन मैं इन्हीं के साथ रहूंगा, मुझे मोहब्बत है इनसे। हाँ, ये मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनाम है। नबी से सच्ची मोहब्बत होनी चाहिए, नबी से सच्ची मोहब्बत होनी चाहिए। अच्छा, चौथा हक क्या है हमारे ऊपर, हमारे नबी का चौथा हक यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा की जाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की जाए, नबी के तरीके को फॉलो किया जाए, नबी के तरीके से नमाज पढ़ी जाए, नबी के तरीके से हज किया जाए, नबी के तरीके पर उमरा किया जाए, नबी के तरीके पर ज़कात दी जाए। इबादत वही काबिल कबूल है जो नबी के तरीके पर किया जाए। हाँ, जो नबी के तरीके पर किया जाए इबादत वही कबूल है, वही काबिल कबूल है। और अगर कोई इबादत आप कर रहे हैं और नबी के तरीके से हटकर है, नबी ने वो तरीका आपको नहीं बताया है, नबी ने वो तरीका आपको नहीं सिखाया है, तो फिर कुरान की आयत पढ़ लो, सूरह मुहम्मद की आयत नंबर 33। अल्लाह ने कहा, या अय्युहल्लज़ीन आमनु, ऐ ईमान वालो, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो और रसूल की इताअत करो, वला तुबतिलु आमालकुम, अल्लाह उसके रसूल की इताअत नहीं करोगे, किसी थर्ड पार्टी की इताअत करोगे, वला तुबतिलु आमालकुम, तो तुम्हारे आमाल बातिल हो जाएंगे। काम तो तुम करोगे लेकिन अल्लाह ताला कबूल नहीं करेगा, वो आमाल आपके काबिल कबूल नहीं होंगे। इसीलिए कोई भी काम करो तो देखो कुरान हदीस के मुताबिक मेरा ये काम है कि नहीं है, तभी काबिल कबूल है। वमा आताकुमुर रसूलु फखुजूहू वमा नहाकुम अनहु फंतहू, रसूल जो दे उसे ले लो, रसूल जिस चीज से रोके मना करे उससे रुक जाओ। हाँ, ये है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चौथा हक कि आपकी इत्तबा की जाए, आपकी इताअत की जाए, आपकी पैरवी की जाए। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक वाकया सुनाओ, बड़ा मशहूर वाकया, सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीस है। कहाँ गए? मक्का गए, खाने काबा के पास, हजरे अस्वद को चूमने की बारी आई, चूमा और क्या कहा, हम सब के समझने के लायक है, कहा कि ए हजरे अस्वद, तुझे इसलिए चूम रहा हूं क्योंकि मेरे नबी ने तुझे चूमा था, हालांकि मुझे पता है तेरे अंदर नफा देने की कोई ताकत नहीं, तेरे अंदर नुकसान पहुंचाने की कोई शक्ति और ताकत नहीं, लेकिन तुझे इसलिए चूम रहा हूं क्योंकि मेरे नबी ने तुझे चूमा था, तुझको संगे ऐ अस्वद मुस्तफा ने चूमा था, इसलिए तुझे हम भी चूमना नहीं भूले। ये नबी की इताअत, नबी की इत्तबा, नबी ने किया है हम कर रहे हैं। अब यहां पर भी एक कंफ्यूजन है, उसको दूर करना मुनासिब है। हमारे बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो जिनका मानना ऐसा है, जिनकी सोच ऐसी है, अगर मेरी आवाज उन तक पहुंचे तो बड़े ही अदब से मैं बोलता हूं, मतलब ऐसा नहीं मैं गलत कह रहा हूं, बड़ी मोहब्बत से कह रहा हूं, आपकी गलत फहमी है उसको दूर कीजिए, जहन को कुशादा कीजिए। कहते हैं इमामों को नहीं मानते,
मेरे भाई इमामों को मानते हैं हम, हां आप लोग भी सुन करके चौकन्ने मत हो जाएं, हम इमामों को मानते हैं, बल्कि हम जितना इमामों की ताजीम करते हैं, इमामों को हम मानते हैं शायद ही कोई मानता हो। इमामों को जितना हम मानते हैं ना, कोई उतना नहीं मानता। कैसे? चलो दलील देता हूं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ताला जन्नत नसीब फरमाए, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, उनका कौल क्या था? उनका कौल था, मेरा कौल कुरान और हदीस से अगर टकराए तो मेरे कौल को छोड़ दो। ये किसका कौल है, किसकी बात है? इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की। मेरी बात कुरान और हदीस से टकराए तो उसको छोड़ दो। इजा सहल हदीस फहुआ मजहबी, सही हदीस मिल जाए तो वही मेरा मजहब है, उसको तस्लीम कर लो। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे, उनका कौल है, जो बात मेरी कुरान और हदीस से टकराए उसको छोड़ दो। इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे, मेरा कलाम अगर हदीस के मुखालिफ हो तो उसको दीवार पर मार दो। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे, ना मेरी तकलीद करो, ना इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद करो, ना इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद करो, ना इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद करो, ना इमाम फौरी रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद करो, बल्कि इन्होंने जहां से मसला लिया है, इन्होंने जहां से अहकाम और मसाइल लिए हैं, वहीं से तुम भी जाकर के लो। और ये लोग कहां से लेते थे? कुरान और हदीस। ये चारों अइम्मे किराम, ये बुजुर्गाने इजाम, इन चारों के अकवाल क्या हैं? अगर टकराए कुरान और हदीस से बात मेरी तो छोड़ दो, हम वही कर रहे हैं ना। तो मानना हुआ या इनकार करना हुआ? मानना हुआ ना मेरे भाई, मानना ही तो हुआ। इन्होंने खुद कहा है कि जब मेरी बात कुरान और हदीस से टकरा जाए तो मेरी बात को छोड़ करके कुरान और हदीस की बात ले लो। और आज हम वही करते हैं। तो सबसे ज्यादा इन अइम्मा की ताजीम करने वाले, सबसे ज्यादा इन अइम्मे किराम को मानने वाले कौन हुए? हम ही हुए ना, क्योंकि इन अइम्मे किराम की बात मान रहे हैं, इन्होंने जो कहा उस रूल्स पर हम अमल कर रहे हैं। और जरा सिक्के का दूसरा रुख देखो, अगर हम इनकी बात, वो बात जो कुरान और हदीस से टकरा रही है, वो बात हम ले लें और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को छोड़ दें, तो फिर मेरे प्यारे किसकी बात को छोड़ेंगे? किसकी बात को छोड़ेंगे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को छोड़ेंगे। कलमा किसका पढ़े हैं? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। नबी की बात को छोड़ दें, नबी से बढ़कर कोई नहीं हो सकता। बेशक सबकी इज्जत करनी है, लोगों सुन लो, सबकी इज्जत करनी है, रिस्पेक्ट सबकी करनी है, हर आलिम की, हर इमाम की, हर मुफ्ती की इज्जत करनी है, इज्जत करनी है, इज्जत करनी है, मगर मेरे नबी का जो मकाम है उस मकाम को कोई नहीं पहुंच सकता। मेरे नबी की जो ताजीम है उस ताजीम को कोई छो नहीं सकता, उस ताजीम के बारे में कोई सोच नहीं सकता। मेरे नबी की बात सबसे ऊपर है, मेरे नबी की बात सबसे ऊपर है। अगर दुनिया के अंदर कोई शख्स वली बनना चाहे ना, वली, और ये कहे कि मैं नबी की बात नहीं मानूंगा, बगैर नबी की बात माने हुए मैं वली बन जाऊंगा, तो बिल्कुल ये उसका बेवकूफी वाली बात उसकी है, ये मसखरे वाली बात है। बगैर नबी की बात को माने, बगैर नबी की इत्तबा किए हुए, बगैर नबी की इताअत किए हुए कोई शख्स वली बन जाए, हो ही नहीं सकता। वली आदमी वही बन सकता है जो दरअसल सच्चे तरीके से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करे। अल्लाह ने कुरान में इस बात का तस्करा किया, सूरह अल इमरान के अंदर, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह, ए नबी कह दीजिए अगर तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है, सुनो गौर से, ए नबी कह दीजिए अगर तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है, फत्तबिउनी, तो तुम मेरी इत्तबा करो। युहबिबुकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। अल्लाह का वली वही है ना कि जिससे अल्लाह मोहब्बत करने लग जाए। और अल्लाह ताला मोहब्बत किससे करेगा? जो नबी की इत्तबा करेगा। हाँ, नबी की इत्तबा किए बगैर कोई शख्स कहे मुझे शरीयत की जरूरत नहीं है, मैं तरीकत वाले रास्ते पर चलता हूं, वो वली नहीं हो सकता। क्योंकि अल्लाह ने कहा है फत्तबिउनी, ऐ नबी पैगाम पहुंचा तो इत्तबा करनी पड़ेगी, तब अल्लाह मोहब्बत करेगा।
बगैर नबी की इत्तबा के, बगैर हमारे नबी को फॉलो किए हुए कोई शख्स अल्लाह का वली नहीं बन सकता है, नहीं बन सकता है। एक वाकया सुनाऊं इस सिलसिले में। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि एक आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उसने आकर के अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे आपसे बड़ी मोहब्बत है, मैं आपको बहुत ज्यादा चाहता हूं, अपनी बीवी, बच्चों, अजीजों, अकारीब, कारोबार, हर चीज से ज्यादा आपको चाहता हूं, मैं बेचैन होता हूं, बेकरार होता हूं, दिल घबराता है, भाग कर आता हूं, आपके रुखे अनवर को देखता हूं, आपके चेहरे को देखता हूं, दिल की घबराहट मेरी दूर हो जाती है, लेकिन फिर मैं सोचता हूं कि कल जब कयामत वाले दिन जब वो मंजर होगा, रिजल्ट हो जाएगा, फैसला कर दिया जाएगा, अगर मैं जन्नत में चला भी गया तो, अगर मैं जन्नत में चला भी गया तो आपका मकाम तो बड़ा ऊपर होगा, मेरा मकाम तो बड़ा छोटा होगा। जाहिर सी बात है, मैं आपके मकाम को नहीं पहुंच सकता, आपका मकाम तो बड़ा ऊंचा है, मैं जन्नत में गया भी तो मेरा मकाम नीचे होगा, वहां आपका दीदार नहीं हो पाएगा, वहां आपको देख नहीं पाऊंगा, इसलिए दिल जरा मुस्तरिब हो जाता है, इसलिए दिल जरा सा परेशान हो जाता है इस बात को सोचकर कि मैं वहां आपका दीदार नहीं कर पाऊंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे, मगर अर्श वाले ने जिब्रील अमीन को भेजा, जिब्रील अमीन आयत लेकर नाजिल हुए, कुरान में वो आयत मौजूद है, वो आयत ये है, वमन युतिल्लाह वर रसूल फाउलाइका मअल्लदीना अनअम अल्लाह अलैहिम मिनन नबियीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीना वहसना उलाइका रफीका। जो अल्लाह की इताअत करेगा, जो रसूल की इताअत करेगा, जो अल्लाह उसके रसूल की इताअत करेगा, फाउलाइका मअल्लदीना अनअम अल्लाह अलैहिम, तो अल्लाह ताला की तरफ से उसके लिए इनाम क्या होगा, इनाम ये होगा कि वो जन्नत में किसके साथ रहेगा, मिनन नबीयीन, नबियों के साथ रहेगा, वो सिद्दीकीन और सिद्दीकीन के साथ रहेगा, वो शुहदा और शुहदा के साथ वो रहेगा, वो सालेहीन बड़े बड़े ऊंचे लोगों सुलहा के साथ रहेगा, वो हसना उलाइका रफीका, और ये सब लोग बड़े बड़े लोग उस के अच्छे दोस्त होंगे, अच्छे साथी होंगे। मसला हल हो गया। साहबी ने क्या कहा था, टेंशन है, यहां तो देख लेता हूं मगर वहां नहीं देख पाऊंगा। अल्लाह ने आयत नाजिल कर दी, अल्लाह उसके रसूल की इताअत करो तो अमल गर्चे कम होगा लेकिन साथी यही लोग मिलेंगे। यह है इताते रसूल का रिजल्ट। हां, इताते रसूल का रिजल्ट। वक्त तेजी से गुजर रहा है, चंद पॉइंट और भी रख दूं। पांचवा हक क्या है नबी का हमारे ऊपर? पांचवा हक यह है, इख्तलाफी मसाइल में हम जज माने अपने नबी को। हाँ, फैसल माने अपने नबी को, फैसला करने वाला माने अपने नबी को। इख्तलाफी मसाइल में, झगड़ालू मसाइल में, आज समाज के अंदर देखिए हर मसलक की मस्जिद अलग अलग है। ये उनकी मस्जिद है, वो उनकी मस्जिद है, कहीं कहीं तो बहुत ही हमारे जो है अजीज, हमारे भाई कलमा पढ़ने वाले, हम और वो सब भाई भाई आपस में है, लेकिन शैतान जहनों के अंदर बात डालता रहता है, मस्जिद पे लिख देते हैं फला फला मसनक के लोग इस मस्जिद में मत आए। नमाज मुसलमानों की सबसे अजीम इबादत, मगर नमाज के अंदर इतने मसाइल हैं। कोई कहता आमीन कहो, कोई कहता मत कहो, कोई कहता सीने पर हाथ बांधो, कोई कहता मत बांधो, कोई रफील देन करो मत करो, कोई कोई तो नियत ही मत बांधो, खाली खड़े होकर के पढ़ो। एक नमाज के लेकर के इतने सारे मसाइल है मुसलमानों के अंदर। अब फैसला कौन करे कि कौन सही है कौन गलत है? ये अगर मसला सुलझाना चाहें तो कैसे सुलझाएंगे मेरे अजीजों, कैसे सुलझाएंगे बताओ? कुरान में इसका हल है, हम सब अगर सुलझाना चाहें सुलझा सकते हैं। कुरान में हल है। नबी की बात को लेकर के, नबी की बात देखी जाए, जिसकी बात नबी के मुताबिक वो सही है। हाँ, नबी के फैसले से, नबी की बात को बतौर फैसल तस्लीम किया जाए, नबी की बात बतौर जज तस्लीम की जाए, हाँ सुप्रीम कोर्ट तस्लीम किया जाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को, फैसला हो जाएगा। अल्लाह ने कुरान में कहा, फला वरब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम, बस कसम है तेरे रब की ये मोमिन नहीं हो सकते जब तक कि हर मामले में तुमको बतौरे जज तस्लीम ना कर ले। हाँ,
जब तक हम अपने नबी को ना बतौर जज तस्लीम नहीं कर लेते, बतौर फैसल आप सल्लम की हर बात को बतौर जजमेंट फैसला सुप्रीम कोर्ट तस्लीम नहीं कर लेते अपने नबी की बातों को, अपने नबी को, हम मोमिन नहीं हो सकते। गरचे चेहरे पर दाढ़ी रख लें, टोपी लगा लें, पांच वक्त का नमाज पढ़ लें, अगर नबी की बात को जज तस्लीम नहीं करते, अगर नबी की बात को बतौर फैसल तस्लीम नहीं करते, तो फिर हम मोमिन नहीं हो सकते। ये कुरान में अल्लाह ने कहा। इख्तलाफात खत्म करने का तरीका कुरान में जगह जगह बयान किया गया। अल्लाह ने एक जगह और भी कहा, फइन तनाज़अतुम फी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाह वर रसूल। ईमान वालों, अगर तुम्हारे दरमियान किसी बात पर इख्तलाफ हो जाए तो उसको लौटाओ कुरान और हदीस की तरफ, कुरान और हदीस में देखो, जो बात लिखी हुई हो उसको तस्लीम कर लो। ना आपकी बात, ना मेरी बात, ना तुम बड़े ना मैं बड़े, अल्लाह उसके रसूल की बात सबसे ऊंची होनी चाहिए। अल्लाह उसके रसूल से बढ़कर कुछ नहीं होना चाहिए। ये हमारे नबी का हम पर पांचवा हक है। छठा हक क्या है? छठा हक यह है कि हम अपने नबी को अपना आइडियल माने। हाँ, अपने नबी को अपना आइडियल माने। तुम अगर एक अच्छे बाप बनना चाहते हो तो फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हु की बाप की जिंदगी देखो। हाँ, अच्छा शौहर बनना चाहते हो तो फिर आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के शौहर की जिंदगी टटोल कर देखो। अगर अच्छा लीडर बनना चाहते हो तो सहाबे किराम के बेहतरीन लीडर और कायद की मिसाल हमारे सामने है। जिंदगी के हर शोबे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए बतौर आइडियल उस्वा और नमूना होना चाहिए। लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना। अर्श वाले ने कहा, ओ लोगो, रसूल की जिंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है, तुम्हारे लिए बेहतरीन मिसाल है। हर मामले में देखो, हमारे नबी ने जैसा किया है हम वैसे ही करेंगे। हाँ, नबी हमारे लिए आइडियल है। हमारे नबी का पांचवा हक हमारे ऊपर यही है कि अपने नबी को बतौर आइडियल तस्लीम करें। हमारे नौजवान हमारे सामने बैठे हुए, किस किस को अपना आइडियल बनाए हुए हैं? किस किस को अपना आइडियल बनाए हुए हैं? कोई जरा फट्टे कपड़े पहन लिया तो चलो हम भी फाड़ लेते हैं, है नहीं? कोई शख्स जो है कानों में बालियां पहन लिया तो चलो हमारा नौजवान अब बालियां भी पहन लेता है ना, क्योंकि वो पहना ना हमारा आइडियल, तो हम भी पहन लिए। कोई शख्स वो खिंजीर टाइप के बाल कटिंग करा लिया तो हम भी करा लेते हैं। कोई अजीब टाइप के रोड चार पांच बना लेता है ना, चार पांच कलर के बाला हो जाते हैं एक ही सर के अंदर, तो हम भी करा लेते हैं, क्योंकि हमारा जो फेवरेट है वो कराए हुए, तो हम भी कराए हुए। किस किस को हमने आइडियल बनाया? जिनके इतने एहसानात हैं हमारे ऊपर, जो हमारे लिए रातों को जागा करते थे, हमारे लिए दुआएं किया करते थे, क़यामत के दिन भी हमारी फिक्र जिनको लगी रहेगी, उनको अपना आइडिया क्यों नहीं बनाते? जिनकी पूरी जिंदगी हमारे लिए बतौर नमूना है, मिसाल है, जो हमारे लिए आइडियल है, जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम, हम जो है उनको अपना आइडियल क्यों नहीं बनाते? हमारी माएं और बहनें मौजूद हैं, सीरियल में देख देख करके पता नहीं क्या क्या करती रहती हैं। ये ड्रेस अब की बार ईद में सिलवाऊंगी, ये ड्रेस जो ये एक्ट्रेस पहनी हुई है इसको मैं आपकी भाई के शादी पर, है ना, वलीमे पर पहनूंगी। किस किस को अपना आइडियल बनाई हुई? लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना। रसूल की जिंदगी में हमारे लिए बेहतरीन मिसाल मौजूद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए आइडियल हैं, बेहतरीन नमूना है। और नबी का सातवां हक हमारे ऊपर यह है कि हम नबी पर कसरत से दरूद पढ़ें। हाँ, नबी पर कसरत से दरूद पढ़ें, कसरत से दरूद पढ़ें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मर्तबा दरूद जो भेजता है, मुझ पर दरूद पढ़ता है, तो 10 रहमतें नाजिल होती हैं, 10 गुनाह माफ होते हैं और 10 दर्जात बुलंद किए जाते हैं। एक मर्तबा दरूद शरीफ पढ़ने पर कितना सवाब? एक मर्तबा दरूद शरीफ, 10 रहमतें नाजिल होती हैं, 10 गुनाह माफ होते हैं, 10 दर्जात बुलंद होते हैं। अगर कोई शख्स सुबह शाम 10 मर्तबा दरूद पढ़े तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत और सिफारिश नसीब होगी। सबसे ज्यादा जो आदमी दरूद पढ़े तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं क़यामत के दिन मेरे करीब वही होगा। नबी की कुर्बत चाहिए ना, दरूद शरीफ पढ़िए, ये नबी का हक है हमारे ऊपर। दरूद शरीफ कसरत से पढ़िए। बखील है वो आदमी, बहुत बड़ा बखील है, बहुत बड़ा कंजूस है,
नबी का तस्करा सामने हो, नबी का नाम लिया जाए और नबी पर दरूद ना पड़े। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए और वो कम से कम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना कहे, वो सबसे बड़ा बखील है, सबसे बड़ा वो कंजूस आदमी है। एक सहाबी हैं, बड़ी प्यारी बात है, बड़ा प्यारा वाकया है, तिर्मिजी की हदीस है, उबै बिन काब रजी अल्लाह तआला, सुनो सुनने के लायक है ये वाकया। उबै बिन काब रजी अल्लाह तआला ने ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं दुआ मांगू तो आप पर दरूद कितना पढ़ू? सुनो इस बात को, हम दुआओं के अंदर बस हाथ उठाते ही अल्लाह ताला से मांगना शुरू कर देते हैं, अल्लाह ये दे दो, ये दे दो, ये दे दो, ये दे दो, पूरी लिस्ट गवाना शुरू कर देते हैं, है ना। आखिरत के उसमें कुछ भी नहीं रहता, पर पूरा दुनिया का रहता, बच्चों के लिए और पूरा दुनिया के लिए रहता, कारोबार का, ये दे दो, ये दे दो, ये दे दो। दुआ मांगने का तरीका है, पहले अल्लाह की तारीफ करो, नबी पर दरूद भेजो, नबी पर दरूद भेजो, ये दुआ का तरीका है। दुआ के अंदर नबी पर दरूद जरूर भेजनी है, ये जान लो, और उसके बाद अपने गुनाहों का इतराफ करो, फिर उसके बाद मुख्तसर अल्फाजों में अपनी बात अल्लाह ताला के सामने रखो। फॉर एग्जाम्पल, अगर अल्लाह से जन्नत मांग रहे हो तो ये मत कहो अल्लाह ताला जन्नत चाहिए, उसमें 4-5 बंगले तो कम से कम होना चाहिए, उसमें 10-12 गार्डन तो होना चाहिए, है ना। इस तरह मांगने के बजाय शॉर्ट में, या अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम इनायत फरमा दो, सब मिल गया। दुआ ऐसी होनी चाहिए, मुख्तसर जामे। तो ये सहाबी आए और आकर कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुआ मांगू तो दरूद कितना पढ़ू आप पर, 25%। तो आप सल्लम ने कहा कि अगर और पढ़ो तो और अच्छी बात है। तो उन्होंने कहा अच्छा, तो 50%। तो आप सल्लम ने कहा कि अगर और पढ़ो तो और अच्छी बात है। तो कहा 75। तो आप सल्लम ने कहा और पढ़ो तो और अच्छी बात है। तो कहा कि अब पूरा का पूरा मैं खाली पूरी दुआ में दरूद ही पढ़ूंगा, पूरी दुआ में कुछ नहीं, बस खाली दरूद पढ़ूंगा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके इस जवाब के बाद कहा, तब तुम्हारी परेशानियां दूर करने के लिए यही बात काफी है, तुम्हारे गुनाह खत्म करने के लिए यही बात काफी है। ये दरूद का मकाम है। हाँ, हम जब अजान सुने, अजान के कलिमात का जवाब दें, तो अजान के इख्तिताम पर पहले दरूद शरीफ पढ़ें और फिर उसके बाद अजान के बाद की दुआ पढ़ें। हम दरूद शरीफ छोड़ देते हैं, अजान खत्म हुई अलम रब्बाजी दावती तामा वाली दुआ वो पढ़ने लगते हैं। दरूद शरीफ कहां गई? सही मुस्लिम की हदीस है, दरूद शरीफ पहले पढ़ना और फिर इस दुआ को पढ़ना है। तो ये नबी का जो है सातवां हक है। और एक आखिरी बात कह करके मुख्तसरन अपनी जगह लूंगा। आखिरी बात ये है कि देखिए, नबी की सीरत को आम करना ये हम पर हक है, हमारे नबी का। हाँ, नबी की सीरत को आम करना, नबी की बात को आम करना, नबी की तालीमात को आम करना, नबी की इरशादात को आम करना, नबी जो बोले, नबी जो बताए, उस बात को फैलाना, ये हमारी जिम्मेदारी है। अपने किरदार के अंदर अपने नबी की बातों को ले लो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अखलाक अपनाने लिए कहा है वो अखलाक अपना लो। नबी ने जो बातें करने के लिए की हैं कि ये करो, वो करना शुरू कर दो। नबी ने जिस चीज से रोका है उससे रुक जाओ। नबी की तालीमात को इस तरह नशर करो, ना तकरीर से मुमकिन है ना तहरीर से मुमकिन, वो काम जो इंसान का किरदार किए। अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला कहने सुनने से ज्यादा सबसे पहले मुझे, फिर आप तमाम लोगों को इन तमाम बातों पर अमल करने वाला बनाए। बारी ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक जो हमारे सामने जिक्र किए गए हैं, तमाम हुकूक हमें अदा करने वाला अल्लाह ताला बनाए। बारी ताला जो भाई यहाँ मौजूद हैं उनके बैठने को, यहाँ उनके मौजूद होने को अल्लाह कबूल फरमाए। जो माएँ और बहनें यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, अल्लाह ताला उनके यहाँ आने को कबूल फरमाए। हमारे जायज़ मुतालबात और जायज़ ख्वाहिशात को अल्लाह ताला कबूल फरमाए। जो बच्चों ने मेहनत की है इस मजलिस के पीछे, अल्लाह ताला उनकी मेहनतों को कबूल फरमाए। आमीन। वाखरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।